पता नहीं आजकल इंसानों को क्या हो गया है, हम परिंदों का कोई ख्याल ही नहीं है। देख रहे हैं इतनी गर्मी हो रही है, कम से कम कुछ पानी ही हम परिंदों के लिए रख दे, लेकिन नहीं, ओह उड़ा भी नहीं जा रहा, क्या करूं? अल्लाह पाक तेरा शुक्र है, पानी तो नजर आया। प्यारे बच्चों, गर्मी के मौसम में हमारी तरह परिंदों को भी प्यास लगती है। अपने घर की छतों, टेरेस और खुली जगहों पर परिंदों के लिए पानी जरूर रखें ताकि वो भी अपनी प्यास बुझा सकें।